ବର୍ତ୍ତମାନ ବଡ଼ ଖବର ପାଣିପାଗକୁ ନେଇ ବଡ଼ ସୂଚନା ଆସୁଛି। ଆଉ ଏକ ଲଘୁଚାପ ରାଜ୍ୟରେ ପୁଣି ବର୍ଷା ବଦଳିଲା ପାଗ 24 ଘଣ୍ଟାରେ ରାଜ୍ୟର 7 ଜିଲ୍ଲାରେ ବିଜୁଳି ଘଡ଼ଘଡ଼ି ସହ ବର୍ଷା ନେଇ ୟେଲୋ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ଜାରି। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुंती आज ताजा खबर। तेबे यहाँ नहीं कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज वीडियो रे आपण माने जानि परिबे। तेबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुआ बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे पश्चिमांचलर ताऊ एवं बंगोपसागरु ओडिशा मुहा उष्म जलीय बाष्पूर्ण वायु प्रभाव में आज ओडिशा रे बदलिला पाग। आज उत्तर अभ्यंतरण ओडिशार 7 जिला को बिजुली घड़घड़ी चेतावनी जारी करा जायछि। तेबे आसंता काली उत्तर ओडिशार 13 जिले में बिजुली घड़घड़ी सह एवं 9 जिले में कुआपथर वर्षा चेतावनी जारी करा जायछि। तेबे आसंता 24 घंटा मध्य उत्तर अभ्यंतरण ओडिशार किछि स्थान और उत्तर उपकूल ओडिशार सोनपुर बलांगीर नुआपड़ा एवं बौद्ध जिलार गोटे रु 2टी स्थान में हालकारु मध्यम धरणर वर्षा अनुभूत हो पारे। एही समय बरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर सुंदरगढ़ देवगढ़ केन्दुझर मयूरभंज आदि जिलार गोटे रु 2टी स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा पर संभावना थिबारु हलदा चेतावनी बा येलो वार्निंग जारी कर जायछि। सेहिभଳି आसंता काली एवं परदिन उत्तर ओडिशार अनेक स्थान में हालकारु मध्यम धरणर वर्षा हेबाकु थिबा बेले दक्षिण ओडिशार जिलागुड़िक किछि स्थान में मध्यमरु प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कर जायछि। तेबे एही समय बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ संबलपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल केन्दुझर मयूरभंज आदि जिलार गोटे रु 2टी स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा एवं सुंदरगढ़ देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल जाजपुर भद्रक बालेश्वर केन्दुझर एवं मयूरभंज जिले में गोटे रु 2टी स्थान में कुआपथर माड़ सहित वर्षा संभावना थिबारु हलदिया चेतावनी बा येलो वार्निंग जारी कर जायछि। तेबे वर्षा परे पुणी राज्य को फेरिबो शीत हाड़भंगा शीतरे थरिबो सारा ओडिशा। आगु आसुछि पुणी एक लघुचाप होई पारे प्रबल वर्षा। तेबे याकु नै आगु को अधिक डिटेल्स इनफॉरमेशन पई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आगे में को नवा वीडियो रे। से पर्यंत थैंक यू टेक केयर जय जगन्नाथ जय भारत।